جی رضوان عارف صاحب، وعلیکم السلام. ام گوڈ الحمد للہ سید جنت علی، السلام علیکم. وعلیکم السلام. علیزہ منصور ہمارے ساتھ آ گئی ہیں. جی علیزہ، ہم اس وقت جو ہے وہ جو انسیڈنٹ پاکستان میں ہوا ہے اور مارا کا، اس کے حوالے سے لائیو جانے والے ہیں سید جنت علی، ڈاکٹر سید جنت علی کے ساتھ. اور ریکویسٹ بھیجی تھی، ٹائم آؤٹ ہو گیا جنت، میں آپ کو دوبارہ سے بھیجتا ہوں. ہیڈنگ دکھا رہا ہے، فون کو سائڈ ویز رکھیے آپ لینڈسکیپ موڈ میں، اور پھر آپ جوائن کر لیجئے. ایڈوکیٹ رئیس محمد صاحب نے بھی جوائن کیا، بہت شکریہ. منٹھار علی رستمانی بھائی ہمارے ساتھ آ گئے ہیں. جی جناب، ہیلو، السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ کے؟ میں منتظر ہوں اپنے مہمان کا، ہمارے مہمان آ جائیں تو پھر ہم بات کرتے ہیں ان کے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہیں آپ کے؟ جنت ٹھیک ہیں آپ؟ اللہ کا شکر بالکل ٹھیک. آپ کیسے ہیں؟ میرے حالات کچھ ٹھیک نہیں ہیں. جو انسیڈنٹ ابھی ہوا ہے پاکستان میں آج، بہت ہی تکلیف دہ اور دل کو دکھا دینے والا انسیڈنٹ ہے، اور اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ آپ کی بھی رائے لیں گے، آپ سے بات کریں گے. اور لیکن سب سے پہلے تو میں میری تمام جو افیکٹڈ فیملیز ہیں، جو شہداء ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور جو ان کی فیملیز ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے کہ وہ اتنے بڑے انسیڈنٹ سے وہ کوپ کر سکیں. بہت مشکل کام ہوتا ہے، بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے. اور زیادہ تر اس انسیڈنٹ میں جو دیکھا گیا ہے وہ ینگ لوگ زیادہ، تو یہ بڑے دکھ کی بات ہے. عتیق ناگرہ صاحب، آج ہم بات کریں اور مارا میں جو بلوچستان میں جو انسیڈنٹ ہوا ہے، جس میں 14 جانیں جو ہیں وہ آج ضائع ہوئی ہیں، اس کے بارے میں بات کرنے کے لیے آج میں اور سیدہ جنت علی، ڈاکٹر سیدہ جنت علی یہاں پر موجود ہیں. جنت تھوڑی سی اپنی ری پوزیشننگ کر لیجئے، آپ ذرا سینٹر میں آئیے تھوڑا سا، ذرا نہیں نہیں اس طرح نہیں، اس طرح نہیں، ویسے رکھیے آپ. ہاں، اور تھوڑا سا اس کو موو کر لیں تاکہ آپ سینٹر میں آ جائیں. نہیں، ہاں تھوڑا سا، جی بالکل ٹھیک ہے. جی بالکل ٹھیک ہے، بہتر ہے، بہت شکریہ. جی رخشندہ خان بھی ہمارے ساتھ آ گئی ہیں، ساجد اقبال بھائی. آج جن لوگوں کو معلوم نہیں ہے، میں ان کو یہ بتا دوں کہ آج 14 آدمیوں کو کراچی سے گوادر جانے والی بس، جس کا نمبر BSA 168 ہے، اور جو اسلم ڈنڈائی صاحب کی جو کوچ کمپنی ہے، یہ اس کی کوچ ہے، اور اس میں سے 16 آدمیوں کو اتارا گیا، اور ان آدمیوں کو باقاعدہ شناختی کارڈ NIC دیکھ کر کے، چیک کر کے ان لوگوں کو اس بس سے اتارا گیا. اور بھی لوگ تھے، 5 سے 6 بسیں روکی گئیں، 5 سے 6 بسیں وہاں پر روکی گئیں. اس میں سے 16 آدمیوں کو اتارا گیا، اور ان میں سے 14 آدمیوں کو پوائنٹ بلینک، پوائنٹ بلینک کہتے ہیں بالکل یہاں پہ گولی، یہاں پہ رکھ کے جو ہے وہ گولی ماری جائے، تو یہاں پہ رکھ کے گولی ان کو ماری گئی. اس کے بعد میں ان کی باڈیز جو ہیں وہ موو کر دی وہاں سے، ایک نور بخش ہوٹل ایک جگہ ہے، وہاں پہ ان کی باڈیز، مار تو ان کو وہاں پہ دیا، اس کے بعد میں ان کو اٹھا کر کے لے گئے اور نور بخش ہاسپٹل میں لے جا کر کے ان کے اور ان لاشوں کی بے حرمتی کی گئی، اور بہت بری حالت میں وہ لاشیں جو ہیں وہ ملی ہیں. اور جو رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق، ان لوگوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ لوگ جو حملہ آور تھے، جو دہشت گرد تھے، یہ باقاعدہ کیموفلاج یونیفارم کے اندر تھے، اور تمام کے پاس جو ہے وہ اسلحہ موجود تھا، اور ان لوگوں نے شناختی کارڈ چیک کر کے باقاعدہ ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر کے بسوں سے اتارا، ان کو ایک جگہ جمع کیا، کھڑا کر کے ان کے سر پر گولیاں مار کے ان کو شہید کیا گیا. اس کے بعد ان کی باڈیز کو لے جایا گیا نور بخش ہوٹل میں، وہاں پہ ان کی اور زیادہ بے حرمتی کی گئی. جب باڈیز ریکور کی گئی ان کی، جب حکومتی اداروں نے
उनको रिकवर किया, तो उनकी बहुत मश्कशुदा लाशें जो हैं वो वहां से मौसूल। क्या कहेंगी आप इसके बारे में सैयदा जन्नत अली? बहुत अफसोसनाक बात है, बहुत अफसोसनाक बात। हम उस माशरे में रहते हैं जिसमें इंसानों की कोई कदर नहीं है। हमें इंसान हम वो इंसान है जिन्हें हमें अपनी अपनी जात की कोई परवाह नहीं है। हम कैसे किसी और के लिए लॉयल हो सकते हैं? और सबसे बड़ी बात ये कि उन्होंने क्या बिगाड़ा था, मुझे समझ नहीं आई कि उन्होंने ये सारे बसेस रोक के, उन्होंने 5-6 बसेस रोकी और सिर्फ वही 14 लोग क्यों, और क्यों नहीं वही लोग क्यों, उनका क्या कसूर था? वो इस पाकिस्तान की धरती के बेटे नहीं थे, किसी की माँ के बेटे नहीं थे? और बस लाइक लोग कैसे कर लेते हैं ये सारी चीजें? मुझे तो इस चीज से मैं तो निकल ही नहीं पा रही हूँ कि लाइक 14 लोग, मैं रिसेंटली कुछ महीने पहले, 2-3 महीने पहले मैं औरमारा होकर आई हूँ, उस रास्ते पे होकर आई हूँ। मुझे नहीं लगता था कि वहां पर कोई इतना ज्यादा ये सारी चीजें जो है वो होंगी, लेकिन अब मुझे लगता है कि जो इंडिया और पाकिस्तान के हालात चल रहे हैं उस लिहाज से मिला के ये मुझे या तो कोई साजिश लग रही है या उन लोगों से किसी कोई दुश्मनी निकाल रही है। इवन मैंने तो ये भी देखा कि उनके हाथ बांधे हैं, हाथ बांध के उनको किस तरीके से उनकी लाशों को किया है। मुझे तो देखा नहीं जा रहा था कि ये हो क्या रहा है। ये हमारा पाकिस्तान है, ये हमारा मुल्क है जिसमें हम रहते हैं, जिसको हम अपनी माँ कहते हैं, क्या हो रहा है? ये है समझ से बाहर, लीडर्स क्या कह रहे हैं मुझे ये समझ नहीं आ रही है। वो सिर्फ अपने अपनी जात के बारे में सोच रहे हैं, पाकिस्तान के बारे में कोई नहीं सोच रहा। कुछ दिनों पहले हजारा का एक वाकया हुआ था, उस पर किसी जी, ने अभी कोई लास्ट आवाज नहीं। वीक 20 लास्ट वीक आदमी जो हजारा, है उसमें 20 जाने जाए हुई। देखिए, प्लीज जहां तक सूबे से बाहर के लोगों के आने का ताल्लुक है, हमारे दिलों में इतनी जगह होनी चाहिए कि जो अपना सूबा, अपना शहर, अपना मुल्क, अपना गांव छोड़ करके आ रहा है जरिए माश के लिए, तलाश माश में आ रहा है वो, या किसी भी वजह से अगर आ रहा है हमारे सूबे में, वो आ रहा है, तो उसको जो है वो दिल से लगाएं, उसकी अपने लोगों से ज़्यादा रिस्पेक्ट करें, उसको ज़्यादा प्यार दें, उसको ज़्यादा केयर करें उसके बारे में। तो ये एक कम्युनिटी बेस्ड, या सुन्नी शिया सिंधी महाजिर पंजाबी बलोची पठान, इलाकाइत सूबावारियत लसानियत, ये तमाम चीज़ों से हम कब बाहर निकलेंगे? कब बाहर निकलेंगे हम? हमें दुनिया बहुत तरक्की कर ज़रूरत है। चुकी है, गलत दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, हम अभी तक उन्हीं चीज़ों हम पर वही हैं। वही खड़े हैं, हम इन्हीं चीजों पर बहस कर रहे हैं। मेरे नाना वो एक मिसाल देते थे कि हम दुनिया चांद पर पहुंच गई है और हम गटर के ढक्कन पर खड़े चांद समझ के, वो बिल्कुल जी, ये एग्जैक्टली एग्जाम्पल देते थे। वो कहते थे कि बिल्कुल हमारा कुछ नहीं हो सकता, हम तरक्की कर ही नहीं सकते जब तक हम इन सारी चीजों से बाहर नहीं निकलेंगे। हम किसी ऐसे हम हर इंसान को अपना भाई, अपना बाप, अपना वो नहीं मानेंगे। हर चाहे वो कोई से भी फिरका हो या कुछ भी हो, जब तक हम नहीं मानेंगे, तस्लीम नहीं करेंगे, हम चीज हम बाहर नहीं निकल सकते, हम कभी तरक्की नहीं कर सकते। बिल्कुल नहीं कर सकते, बिल्कुल। अच्छा देखिए, ये कोई 15 से 20 लोग थे, सैयदा जन्नत अली, 15 से 20 लोग, और ये बाकायदा पूरी कैमोफ्लाज यूनिफॉर्म के अंदर, जो आर्मी की जिस तरीके से यूनिफॉर्म होती है, या किसी भी फौजी की, या किसी मरीन की जो यूनिफॉर्म होती है, उस तरह की यूनिफॉर्म में ये लोग थे। और इन लोगों ने 5 से 6 बसें रोकी, उनमें से चीदा चीदा लोग, चुन के लोग, उनके NIC नंबर चेक करके मेक श्योर किया कि ये वो लोग हैं जिनको उन्होंने हलाक करना है, उनको उतारा गया। 16 आदमियों को उतारा गया, उनमें से 14 आदमियों को उन्होंने पॉइंट ब्लैंक उनको शूट किया, और उसके बाद में उनकी लाशों को हाथ बांध करके उनको ले करके गए, और उनको जा करके नूरबख्श होटल में रखा गया, और वहाँ पर उनके साथ और ज्यादतियाँ की गई। ये बहुत ही दुख का मुकाम है। और इनमें से 2 मरीन अभी तक कंफर्म हैं, एक नेवी का जवान इसके अंदर जो है वो शहीद हुआ है, और एक एयरफोर्स का जवान इसमें शहीद हुआ है। ये 2 हसास पाकिस्तान के इदारे इनके लोगों को इस तरीके से, इस सफाकी के साथ, इस बेदर्दी के साथ शहीद किया गया है कि जिसकी मिसाल मिलना पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है। इससे नामुमकिन पहले है। 2015 में भी एक इसी तरह की मस्तूम के इलाके के अंदर जो है वो इस तरह का एक इंसिडेंट हुआ था, और उसमें भी 20 आदमी जो है वो मारे गए थे। तो
कब तक, आखिर ये चीजें कब तक हमारे मुल्क में होती रहेंगी? मुझे तो ये समझ नहीं आती कि हम इस चीज को किस तरीके से कह रहे हैं कि हम अगर हमारे होते ना, अगर हमारे जाती होते, हमारे रिश्तेदार होते, तो हमें ये चीज लगनी होती कि हमारे रिश्तेदार हैं, वो भी तो किसी के बेटे थे, उन्होंने क्या बिगाड़ा है। मुझे तो ये चीज हम कभी नहीं कर सकते। मुझे लगता है कि ऐसे ही दुनिया खत्म हो जाएगी तब, लेकिन ये मार कुटाई, ये कत्लोआम के नहीं खत्म होगा हमारे पाकिस्तान से, ये और बढ़ता जा रहा है, मजीद बढ़ता जा रहा है, कम होने की बजाय खत्म नहीं हो रहा है, ये बढ़ रहा है। इसका रेशियो जो लास्ट ईयर में रेशियो थे, वो उससे ज्यादा रेशियो होते जा रहे हैं, दिन बदले। तो हमारे जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब, उन्होंने इसको फौरन कंडेम किया है, उन्होंने इसके बारे में ऐलान जारी किया है। जो वज़ीर आला बलोचिस्तान हैं, गवर्नर बलोचिस्तान हैं, उन्होंने भी इस चीज़ को कंडेम किया है। और इमरान खान लेकिन साहब ने लेकिन हुक्म एजाज दिया साहब, है अथॉरिटीज़ को कि लेकिन क्या वो, फायदा, जी हाँ, क्या फ़ायदा कुछ नहीं। फायदा, फायदा एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्या है, क्या फायदा, जब उन माओ के घर से, उन माओ के गोद से वो बच्चे छीन लिए गए, तब इमरान खान को ख्याल आया, तब वजीर आला को ख्याल आ रहा है, तब गवर्नर बलोचिस्तान को ख्याल आ रहा है, तब सिक्योरिटी हम पहले से क्यों नहीं दे रहे अपने पाकिस्तानियों को, हम पहले से उन चीजों पर क्यों नहीं जा रहे कि उन लोगों को भी, वो भी इंसान है, उन्होंने, वो भी मेहनत करते हैं, किसी का भाई है, किसी का बेटा है, किसी का कुछ है, कब तक हम जो है वो उस चीज में लगे रहेंगे कि हम जो है वो फिरके वाली देखते रहेंगे, सुन्नी अहले तशी को देखते रहेंगे, अहले तशी सुन्नी को देखते रहेंगे, और जो है वो दूसरे मजहब जो है वो दूसरे को देखता रहेगा, और इकट्ठो गारत होता रहेगा, कब तक। मुझे तो ये चीज नहीं समझ आती है। ये बहुत आपको ही पता दुख चला का कि मुकाम रिसेंटली है, भी बिल्कुल एक ये दुख का यूनिवर्सिटी का मुकाम नाम है। नहीं लूंगी, बिल्कुल बहुत दुखा, मैं यूनिवर्सिटी का नाम नहीं लूंगी, उस यूनिवर्सिटी से एक बच्ची गायब है, मेडिकल स्टूडेंट गायब है, मेडिकल स्टूडेंट 1 महीना हो गया उसको, वो अभी तक नहीं मिली बिल्कुल जी है। हाँ, लाइक कब तक ये अफवाह होती रहेंगी लड़कियां, लाइक कब तक लड़कियां अफवाह होती रहेंगी, कब तक सिक्योरिटी क्यों नहीं देगी हमारी गवर्नमेंट, मुझे तो ये चीज नहीं समझ आ रही है। देखिए इस तरह के जो हालात होते हैं, ये ओवरनाइट नहीं हो जाते कि चंद घंटों में ये फैसला करके ये काम नहीं हो जाते। ये खिचड़ी पक रही होती है, ये पहले से कितनी प्लानिंग हो रही प्लानिंग होती है। होती है, आईएसआई हमारी जो फौज का हसास इदारा है, दुनिया भर में सबसे हसास तरीन इदारा और सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस इदारा तसव्वुर किया जाता है। तो कहाँ हैं वो लोग, क्यों नहीं उनको पता चल पाया कि ये इस तरह की सिचुएशन होने वाली है, इस तरह की मुझे तो कभी कभी ऐसा लगता है कि इन लोगों के साथ ना हमारे खुद के इदारे ना मिले हुए हैं। मुझे तो सीरियसली कभी कभी ऐसा लगता है कि हमारे इदारे जो पैसे वो हमारी हिफाजत के लिए ले रहे हैं, वही पैसा वो लोग उन लोगों के साथ मिलके मारने के लिए ले रहे हैं। मुझे तो ये लगता है, ऐसा लगने लग गया है मुझे तो, कि हमारी कोई सिक्योरिटी नहीं है, हम अपने लिए श्योर नहीं है कि हम बाहर निकलेंगे, हम घर आएंगे भी या नहीं आएंगे, मैं तो इस चीज के बिल्कुल लिए भी आपने सही श्योर कहा, नहीं हूँ। बिल्कुल बिल्कुल। बड़े दुख का मुकाम है कि पाकिस्तान में, स्पेशली बलूचिस्तान में, जहाँ पर इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट गवादर पोर्ट के हवाले से, सी पैक के हवाले से, कॉरिडोर के हवाले से, नई पोर्ट एस्टेब्लिश हो रही है वहाँ पर, नई प्रॉपर्टीज डेवलप हो रही हैं, एक एक नया पाकिस्तान जो है वो बनने जा रहा है। और उस तमाम को मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि उसको ये डी स्टेबलाइज करने का एक पूरा प्लान जो है वो तैयार किया गया है, और उसको एक प्रॉपर वे में एक दहशत फैलाने के लिए, एक टेरर फैलाने के लिए ये एग्जीक्यूट किया गया, ताकि लोग वहाँ पर ना जाएं, उस इलाके की डेवलपमेंट ना हो, वो इलाका आगे ना बढ़े। ये कौन लोग हैं जिनके इसके अंदर कोई मफाद पोशीदा हैं? मेरी ये समझ में नहीं आते कौन लोग हैं ये। हम इस चीज पे जा ही नहीं सकते, हम तसव्वुर ही नहीं कर सकते ना। मुझे तो यही लग रहा है कि ये हमारे खुद के जाती पॉलिटिशियंस हैं जो इनके साथ मुलव्वस हैं, उन लोगों को लगता है कि जो है वो बाहर से लोग आए हुए हैं, हमारे आपको 95% लोग माइग्रेट करके आए हुए हैं हमारे कराची, अफगानी, अफगानी से लेके सिंधी से लेके सब लोग माइग्रेटेड हैं लोग, लेकिन सिर्फ उन्हीं का, उनका क्या कसूर है, उन्हीं का कसूर है जो माइग्रेटेड है लोग, चाहे वो अफगानी हो, पठान हो, पश्तून, उन्हीं लोगों का कसूर है, बलोची उन्हीं लोगों का कसूर है।
बस जी मैं ये समझता हूँ कि जी हसन भट्ट साहब का आपने कमेंट किया, बहुत शुक्रिया। कह रहे हैं कि सॉरी टू से सेम ISI एंड आर्मी आर्बर्ड एक्सट्रीमिज्म टू यूज अगेंस्ट रशिया एंड लेटर अमेरिका व्हेन यू स्टार्ट क्या कह रहे हैं, व्हेन यू स्टार्ट यूजिंग योर कंट्री एज अ रेंटेड किलर, योर पीपल से अपेज इट लाइक वी हैव लॉस्ट 70,000 सिविलियंस। बिल्कुल ये चीज़ें बिल्कुल आपकी राय है। और आफताब जाफरी भाई कह रहे हैं कि सर प्रायर टू दिस इंसिडेंट इन लियारी दिस एक्ट हैपेंड व्हेन 10 यंग बॉयज वर किल्ड आफ्टर चेकिंग देयर आईडी कार्ड्स बाय लियारी गैंग हैंडेड बाय उजैर बलोच। नाउ बिल्कुल उजैर इज अंडर प्रोटेक्शन ऑफ सिंध गवर्नमेंट। आगे कह रहे हैं, मैं पढ़ नहीं पा रहा आगे। नदीम बंजारा साहब कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आइरीना इज विद अस। आइरीना, वी आर टॉकिंग अबाउट आवर गेस्ट इज टुडे सैयद जन्नत, डॉक्टर सैयद जन्नत अली। शी इज फ्रॉम कराची एंड शी इज अ गुड फ्रेंड ऑफ माइन। वी आर टॉकिंग अबाउट एन इंसिडेंट दैट हैपेंड 7 आवर्स अगो, अबाउट 8 आवर्स अगो इन पाकिस्तान, वेयर दीज टेररिस्ट स्टॉप 5 to 6 buses and they offloaded about 16 people after identifying their identity, comparing their names and pictures with their ID cards. They took them down and they shot them point blank. And then they took them to their dead bodies to Nurbakhsh Hotel and then molested their bodies. And then when the government agencies found their bodies, they were molested. So this incident happened. We are extending our condolences to the families affected by this incident, and we pray that these martyred people, these 14 martyred people, they get their place in heavens. So thank you so much, Arina, for joining the show. जो किसी ग्रुप ने अभी तक इस चीज को एक्सेप्ट नहीं किया है, किसी ने क्लेम नहीं किया है सैयद जन्नत अली, जो कि मैं ये समझता हूँ कि एक कावर्डी एक्ट है, कि अगर आपके अंदर तप्पड़ हैं, जिसको हम कहते हैं उर्दू में कि तप्पड़ अगर हैं, तो आपने अगर किया है तो आगे आइए बताइए कि जी हमने किया है, और रीज़न बताइए कि क्या किया है, क्यों किया है, क्या वजह है, क्या वजह है आपकी 14 जानें आपने ले ली। आगे जाकर के आपके साथ क्या होने वाला है ये सोचिए। मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ जो इस इंसिडेंट में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलव्विस हैं, उन लोगों से मुखातिब हूँ कि अपनी आखिरत के बारे में सोचिए कि, और अल्लाह ताला की रस्सी दराज होती है लेकिन जब खींचने पर आती है तो फिर उसमें उससे आदमी नहीं बच सकता। तो खुदारा ख्याल कीजिए, आपने जो कुछ किया है ये अच्छा नहीं किया। ये आपने 14 खानदान आपने इससे कत्ल किए हैं, सिर्फ 14 आदमी आपने कत्ल नहीं किए, आपने 14 खानदान कत्ल किए हैं। क्या ऐड करेंगी आप जन्नत अली? मैं सिर्फ यही ऐड करूंगी कि मैं इस चीज पे आवाज मैंने आपसे इसीलिए बोला कि जो है वो हमें इस चीज पे बात करनी चाहिए, मतलब इसके लोगों को, लोगों की जानों की कोई परवाह नहीं है, इवन हमारे खुद की गवर्नमेंट को नहीं है। हमारी गवर्नमेंट में कुछ भी हो, चाहे कितने लोग भी मर जाए, उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। और वो लोग अब इस चीज से इतने पक्के हो गए कि वो सिर्फ दुनिया के बारे में सोच रहे हैं, वो आखिरत के बारे में नहीं सोच रहे, वो ये नहीं सोच रहे कि आखिरत में उनके साथ क्या होगा क्या नहीं होगा। वो यही सोच रहे हैं कि हम दुनिया में हैं, हम उन लोगों को मरवा रहे हैं, हम खुश हो जाएंगे। नहीं, आप दुनिया में तो खुश हो सकते हैं, आखिरत में आप खुश नहीं हो सकते। आखिरत आखिरत में अल्लाह आपसे सवाल पूछेगा, क्या किया तुमने। आखिरत आखिरत में सवाल होगा, जब वो खींचेगा ना अपनी रस्सी, किसी को नहीं छोड़ेगा। ये सब पैसा, ये दौलत, ये शान और शौकत सब इस दुनिया में रह जाएगी। आखिरत में बिल्कुल सिर्फ आपके अमाल होंगे, और अमाल उन लोगों के पास बिल्कुल भी नहीं। उन लोगों के पास दिल नहीं है, पत्थर है उन लोगों के पास। बिल्कुल, अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फरमाए कि जो इंसानी जान है, जो इंसानी जाने हैं, उनकी वैल्यू समझें। ठीक है, जैसे आपका सांस आपको कीमती है, इसी तरह हर आदमी को उसका सांस उसको कीमती है। इसलिए खुदारा इन चीज़ों से बाज आ जाइए। पाकिस्तान अगर इस्टेब्लिश हो रहा है तो
तो उसको होने दीजिए। बलूचिस्तान अगर बेहतर हो रहा है तो उसको बेहतर होने दीजिए। बलूचिस्तान हमारा सबसे ज़्यादा, मैं ये कहूँगा और बिल्कुल बड़े बड़े दबंग उसमें कहूँगा कि सबसे ज़्यादा अफेक्टेड, सबसे ज़्यादा निग्लेक्टेड जो हमारा सूबा है वो बलूचिस्तान है। ठीक है, तो क्यों है? सबसे ज़्यादा बड़ा सूबा है, रकबे के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है, स्ट्रेटजिकली उसकी पोजीशन है, उसके मादनियात देखिए आप, वहाँ पर क्या क्या चीज़ें वहाँ पर मौजूद हैं, गैस है, ऑयल है, इसके अलावा और ज़खायर हैं वहाँ पर, मादनी ज़खायर वहाँ पर इतने ज़्यादा मौजूद है, उसके बावजूद इतनी पसमानदगी क्यों है? क्यों वहाँ के लोग डेस्परेट हैं? क्यों वहाँ के लोगों की तरक्की नहीं हो रही? क्यों वहाँ पे तालीम जो है वो आम नहीं हो रही? क्यों वहाँ के लोगों को जॉब्स नहीं मिल रही? क्यों वहाँ पर हम जो इम्प्रूवमेंट है, जो डेवलपमेंट है, उस हिसाब से नहीं कर रहे? क्यों वहाँ पर मेट्रो बसेस नहीं चलाई जा रही? क्यों वहाँ पर मेट्रो ट्रेन नहीं चलाई जा रही? क्यों वहाँ पर जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो प्रोवाइड नहीं की जा रही? क्यों वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर का निज़ाम बेहतर किया जा रहा? क्या वजह है? जब ये चीज़ें वहाँ के लोग जब देखते हैं, जब फील करते हैं, सिर्फ उनको ही नहीं फील होता, हमें भी फील होता है, बहसीत एक पाकिस्तानी के हमें भी फील होता है कि ये ऐसा क्यों एक इलाके के साथ ज्यादती हो रही है। तो खुदारा, हुकूमती अरबाब इख्तियार से मेरी दरख्वास्त है आपके तवज्जो से, डॉक्टर सैयद जन्नत अली के, खुदारा इस सूबे पे तवज्जो दीजिए। और ये हमारे अपने लोग हैं, ये हमारा अपना खून है, ये हमारे अपने भाई बहन हैं। और मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने जब बलूचिस्तान फर्स्ट टाइम विजिट किया था, मैं एक प्रोजेक्ट लेके बलूचिस्तान गई थी। जितना टैलेंट हमारे पास बलूचिस्तान, कोयटा, पेशावर, इंटीरियर में पाया जाता है ना, कहीं नहीं है। एंड मैं सिर्फ एक छोटी छोटी सी सिर्फ उन लोगों के साथ कुछ टाइम स्पेंड करने वहाँ के लोगों के साथ गई थी। मुझे इतनी मोहब्बत, इतनी अपनाई है, लेकिन उन लोगों में ना एक दहशत थी। उन लोगों में ये था कि हम कराची से गए तो हम लोग जो है वो उन लोगों से बुरा तो नहीं कर देंगे, पर वो लोग डरते रहे। फिर वो बाद में जाके उन लोगों ने रहे, नहीं हम ऐसे बुरा नहीं कर रहे, अच्छा कर रहे हैं हम उनके लिए। मैं यहाँ से गिफ्ट लेके गई उन लोगों के लिए, उन लोगों के लिए बहुत कुछ लेके गई। उन लोगों के लिए मैंने एक कैंप करवाया, वर्कशॉप करवाई। जितना टैलेंट आपके तरफ से, एक बार बताना चल बताती चलूँ कि बलोचिस्तान में जितना टैलेंट पाया जाता है ना स्टडीज के हिसाब से, वहाँ पे प्लेटफॉर्म्स नहीं है। वहाँ पे एजुकेशन की लैक है, बहुत ज्यादा एजुकेशन लैक है उधर। और वहाँ पे जितने प्लेटफॉर्म हमें देने चाहिए ना, हमने नहीं दिए हैं। और एंड इवन 90% 90% एजुकेशन में ना, एजुकेशन में इनका जो बजट पास होता है साल का, पूरे ईयर का बजट पास होता है 1.5 मिलियन डॉलर, कहाँ जाता है वो पैसा? यूटिलाइज नहीं हो रहा बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान बिल्कुल आज भी हम हिस्ट्री उठा के देखें, आज ही बलूचिस्तान उधर के उधर ही खड़ा है। सब सिर्फ क्या पॉलिटिशियंस आते हैं अपने जेब भरने के लिए, अवाम पे कुछ नहीं लगाना उन्होंने। मुझे तो इस चीज से बहुत बिल्कुल अफसोस होता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं। हम अपने उस उन रोशन ख्वाबों को, उन रोशन मुस्तकबिल को हम कुछ नहीं कह रहे उनके लिए। हम उन लोगों के लिए अपनी जान तक नहीं दे रहे, हम उनकी ले रहे हैं। मुझे तो इस बिल्कुल चीज से बहुत तकलीफ होती है। जब मैं पाकिस्तान का रेशो उठा के या पाकिस्तान में रहते हुए मैं ये चीज देख रही होती हूँ, तो मुझे अफसोस होता है कि हम कुछ कर नहीं रहे। हम सिर्फ अपनी जातों में लगे हुए हैं, अपने बारे में हम सिर्फ सोच। बिल्कुल बिल्कुल जी हसन भट्ट भाई कह रहे हैं कि क्यों है दहशत, ऐसा क्या हुआ है बलोचों के साथ? क्या हुआ है बलोचों के जनाब साथ? आप वो लोग तस्वीर ही नहीं करते कि वो लोग कराची में रहे या पाकिस्तान में रहते हैं। वो इस चीज को अलग सूबा मानते हैं कि हम पाकिस्तान में नहीं है। वहां पे पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगा सकते आप। क्यों बिल्कुल क्यों नहीं लगा सकते? कि चीज हमने खुद उन लोगों को दी है कि हम ये बलोचिस्तान पाकिस्तान में या कराची में है, उसमें है ही नहीं। ये अलग है, ये अलग सूबा है, ये अलग शहर है, ये खुद हमने किया है। बिल्कुल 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 यही मैं अर्ज कर रहा हूँ कि उसके ऊपर हमने बिल्कुल, उसकी डेवलपमेंट के ऊपर, उस सूबे को हमने एस्टेब्लिश करने में कोई काम नहीं किया, कोई कम से कम मैं ही समझता हूँ कि कोई विजिबल काम ऐसा नहीं आया कि जिससे हमें ये लगे कि हाँ यार इस सूबे की तरक्की जो है वो हुकूमत की प्रायोरिटी है। तो इसलिए तमाम अरबाब इख्तियार से मेरी दरख्वास्त ये है कि खुदारा, बलूचिस्तान भी हमारे मुल्क का हिस्सा है और बलोच भी हमारे भाई हैं, तो प्लीज़ उन पे भी तवज्जो दीजिए और उनकी डेवलपमेंट भी कीजिए। उसी तरह कीजिए कि जिस तरीके से सिंध की हो रही है, पंजाब की हो रही है, केपी की हो रही है, उसी तरीके से
आप उस सूबे को भी डेवलप कीजिए और वहां पे भी वो फैसिलिटीज लेकर के आइए कि जो तब आप और सूबों में आप लेकर के आ रहे हैं। चलिए अलीन जहरा कह रही है इसीलिए सलाम वालेकुम। सलाम आ रहे हैं, थैंक यू सो मच। रिजवान अशरफ भी हमारे साथ आ गए हैं। तो जनाब ये बड़ा एक सानहा आज पाकिस्तान में हुआ है और हमने चाहा कि आप के साथ मिलके हम इस सोग में हम शरीक हों और यस हम असल दुआ भाई, करें आप अल्लाह सही कह ताला रहे हैं। से कि जो ये 14 शहदा हैं इन तमाम के दर्जात जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह ताला उनको दाखिल फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, इन तमाम 14 लोगों के खानदान जो हैं उन तमाम खानदान वालों को, उनके अजीज व अकारिब, उनके दोस्तों को इस सानहे से डील करने की अल्लाह ताला उनको तौफीक अता फरमाए और उनको सब्र जमील अता फरमाए। हमारी ये दुआ है। आपका क्या एक मैसेज है हसन चलते कह रहे चलते? हैं, मेरे भी यही मैसेज है कि जी खुदारा हम जानों को जान माने, उनकी जानों की कदर करें जो कि हमारे पास बिल्कुल नहीं है। हम नहीं कह सकते कदर, जो हादसा यहाँ हो चुका है उसके लिए आवाज उठाई जाए ताकि आगे ये सब कुछ ना हो। और बिल्कुल उन लोगों की फैमिलीज को अल्लाह मियाँ सब्र दे कि वो लोग जो है वो इस चीज को रियलाइज कर सकेंगे। उन्होंने बहुत कुछ खोया है, उन्होंने अपने बेटे खो दिए हैं, और हमारी गवर्नमेंट को ये एहसास हो कि जो वो दिन ब दिन इन तमाम चीजों को रोक सके, इनके अगेंस्ट जाके खड़े हो सके, और अप उस चीज को देखें कि वो माए कितनी जो है वो उस दर्द में है कि उनके बेटे उनके लाल छीन लिए गए हैं। अल्लाह ताला, बस मैं यही दुआ कर सकती हूँ कि मौला उनकी दर्जात बुलंद करे, उनको जन्नत आमीन फिरदौस में आराम काम दे, और उनके खानदान आमीन को खानदान को सब्र दे, सब्र तहम्मुल दे। आमीन आमीन। देखिए जब पाकिस्तान बन रहा था, जब डोमिनियन, उस वक्त तो पाकिस्तान भी नहीं था, जब डोमिनियन थी तो डोमिनियन में बलोचों ने कायदे आजम का साथ देने का, मुस्लिम लीग के साथ होने का उन्होंने ऐलान किया। इतना बड़ा इलाका, इतना बड़ा रकबा, ऐसे ऐसे लीडर, ऐसे ऐसे लोग, उन्होंने ये तय किया कि हमें पाकिस्तान के साथ रहना है, हमें हिंदुस्तान के साथ नहीं रहना। तो खुदारा इस जज्बे को उसकी कदर कीजिए, उसको रिस्पेक्ट कीजिए और उसको उसका जायज हक जो है वो आप दिलवाइए। जब आप नहीं जायज हक देते तो फिर इस तरह की सूरत हाल आपके सामने आती है और फिर ये इंसिडेंट जो है वो मंजर आम पर आते हैं। हसन बट भाई जिस कह दिन रहे हैं हमने कि हमने लैंड को तो वैल्यू दी है उनकी, लेकिन उनके लोगों को, पीपल ऑफ बलूचिस्तान को हमने वैल्यू नहीं दी। बिल्कुल सही कह रहे हैं नहीं और दी है, दोनों रिस्पेक्टेबल हैं, बिल्कुल हमारे लिए दोनों रिस्पेक्टेबल हैं। और क्यों नहीं हम उनको वैल्यू दे रहे, मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि क्या वजह है, उसके पीछे क्या राज पोशीदा है, क्या किसका क्या जाती मफाद है कि उनको वैल्यू नहीं दी जा रही। फिर कह रहे हैं कि तमाम गिरते को थाम, गिरते को हाथ बढ़ा, यूं खुदा से ताल्लुकात बढ़ा। बिल्कुल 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 बिल्कुल। रिजवान अशरफ कह रहे हैं कि वेरी सैड इंसिडेंट, मे अल्लाह ब्लेस ऑल ऑफ देम, आमीन आमीन सुमा आमीन जना, बहुत शुक्रिया। सन बट कह रहे हैं कि खान ऑफ कलात अनाउंस्ड मर्जर। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और फिर कह रहे हैं कि इट इट वाज वाज नेवर अ नेवर अ पार्ट ऑफ। पार्ट ऑफ इंडिया बट अ सेपरेट लैंड। जी सेपरेट लैंड, इंडिपेंडेंट लैंड थी, उन्होंने ये डिसाइड किया कि जी हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे और अल्लाह का शुक्र है कि अभी तक हैं और अल्लाह ताला इसी तरह पाकिस्तान को कायम रखे, हमारी ये दुआ है। लेकिन इन एक अच्छे फ्यूचर को हासिल करने के लिए मैं ये समझता हूँ कि हमें बहुत सारी नई पॉलिसीज बनाने की ज़रूरत है, नए एजेंडा पे काम करने की ज़रूरत है, नई इम्प्रूवमेंट्स पे काम करने की ज़रूरत है, ताकि एक आम आदमी की ज़िंदगी बलूचिस्तान में बेहतर हो सके और वो प्राउडली ये कह सके कि हाँ मैं पाकिस्तानी हूँ। बिल्कुल, काश बहुत जल्द ऐसा हो जाए जो हम सोच रहे हैं। इंशाल्लाह मैं तो ये सोचती इंशाल्लाह हूँ कि हम इन तमाम चीजों से इतना दूर क्यों हैं। हम अपने हक के लिए आवाज क्यों नहीं उठा सकते, और हम उन लोगों के लिए आवाज नहीं उठा रहे हैं जिन लोगों को हमारी बहुत ज्यादा जरूरत है। हम सिर्फ अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए आवाज उठा रहे हैं, अपने इर्द गिर्द के लोगों के लिए हम सारे मसले मसाइल कर रहे हैं। बस हम उन लोगों के बारे में नहीं सोचते जो डिजर्व करते हैं, जिनको वाकई हमारी जरूरत है, हम उनके लिए आवाज नहीं उठा रहे। मुझे बहुत अफसोस होता है कभी कभी, मेरी बस में हो तो मैं ये सब कुछ बदल के रख दूँ। बिल्कुल।
जिस दिन हमने एजाज साहब ये रियलाइज करना शुरू कर दिया ना कि सामने वाला भी एक माँ का बेटा है, वो भी किसी का भाई है, या वो किसी का शोहर है, किसी का बाप है, उस दिन ये चीजें खत्म हो जाएंगी हमारे पाकिस्तान से। बिल्कुल लेकिन पता नहीं बिल्कुल कब हम ये चीजें रियलाइज करें। आइए तमाम मिलके एक मिनट की खामोशी हम अख्तियार करते हैं, और जो हमारे 14 शहदा हैं इस इंसिडेंट के, उनको रिस्पेक्ट पे करते हैं। एक मिनट की खामोशी। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हसन भट्ट साहब कह रहे हैं कि आई बीन देयर टू स्कूल्स, दे हैव नो फोन सिग्नल्स, इवन सी पैक इवन हैव पीपल हाइड आउटसाइड ऑफ बलोचिस्तान, आवर इलीट इज रेसिस्ट, आई एम सॉरी कह रहे हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये ज्यादतियाँ हैं और इन ज्यादतियों का हम सबको खमियाजा भुगतना पड़ता है बहैसियत एक कौम के, बहैसियत एक कौन इंडिविजुअल तो हम भुगतते ही हैं, बहैसियत एक कौम के, ठीक है ना। ये चीजें जब होती हैं तो पाकिस्तान का नाम जो है वो स्टेक पे होता है, ठीक है, पूरी कौम का, बहसत पाकिस्तानी के। जब आप कहीं पर जाते हैं और आप कहते हैं कि जी मैं पाकिस्तानी हूँ, तो ये जब इंसिडेंट सामने आते हैं तो फिर आपका इमेज जो है वो डैमेज होता है, हमारा इमेज डैमेज होता है। तो तमाम लोगों से मेरी ये दरख्वास्त है कि प्लीज आप लोग तमाम जब आप नमाज पढ़ें, एक दफ़ा सूरते फातिहा पढ़ के तमाम शुहदाए कराम जितने भी हैं जो इस इंसिडेंट के हैं या इसके अलावा जिनको कत्ल किया गया, जो अपनी अख्तियारी मौत नहीं मरे, उन तमाम की अरवाह के लिए एक बार सूरह फातिहा पढ़ के उनको बख्श दीजिए, और अपना और अपने दोस्तों का बहुत सारा ख्याल रखिए। जानें एक बहुत कीमती असासा होती हैं, प्लीज़ इनकी कदर कीजिए और लोगों को जीने दीजिए। आप लोगों को जीने देंगे तो आप जिंदा रहेंगे, अगर आप लोगों को जीने नहीं देंगे, ये याद रखिए, दुनिया में काफी सकते, ये मैं गारंटीड कह सकता हूँ। चलिए जनाब, अल्लाह हाफिज, इंशाल्लाह फिर आपसे अगले शो में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।